सस्पेंशन के अंदर रटलिंग नॉइज का किस तरह से पता चलेगा। सस्पेंशन के अंदर किसी भी तरह की आवाज अगर आ रही हो तो सबसे पहले इस चीज को चेक करें कि नीचे कोई पार्ट्स वगैरह सस्पेंशन के लूज तो नहीं है। इसके अलावा गाड़ी के जो शॉक एब्जॉर्बर हैं इनको चेक करें, और जो इसके अलावा बुशेस होते हैं नीचे सस्पेंशन के अंदर इनको चेक करें। स्वे बार जो होती है इसकी प्रॉपरली इंस्पेक्शन करें। बॉल जॉइंट्स को चेक करें। जो नीचे स्प्रिंग्स लगे हुए हैं, माउंटिंग्स लगे हुए हैं, इनको प्रॉपरली चेक करें। और आखिर के ऊपर गाड़ी की जो रोड टेस्ट है इसको करें ताकि आपको पता चल जाए कि आवाज़ किस साइड से आ रही है। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।